नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको एक बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि सीज़न चेंज हो रहा है, ठंडी का मौसम आ रहा है, तो इसमें आमतौर पर खांसी किसी न किसी को परिवार में हो ही जाती है। तो उसको ध्यान में रखते हुए मैं एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, अल्फा कफ सिरप है। ये होम्योपैथिक मेडिसिन है, डॉक्टर विल्मर स्क्वैबे की है और इंडिया प्राइवेट लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर की गई है। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मैंने लिया है और ट्रायल किया हुआ है, तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं और इसके बारे में मैं आपको पूरा डिटेल में बताता हूं। और कृपया इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखते रहिए ताकि आप इसका पूरा बेनिफिट उठा सकें। तो चलो चलते हैं, इसके बारे में पूरा डिटेल में बताते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले हम जाते हैं कॉम्पोजिशन के अंदर। तो इसका सबसे पहला जो कॉम्पोजिशन है, इसके अंदर रूमेक्स क्रिस्पस 3x 1%। ये जो है ड्रग रूमेक्स, ये उस कफ के लिए बहुत उपयोगी होती है जो बहुत ही सेंसिटिव टू कोल्ड होते हैं। जो पर्सन बड़े कोल्ड से सेंसिटिव होते हैं और ठंड लगती है, उनको एकदम खांसी उठती है, और ऐसे पेशेंट को क्या होता है, सिर को अपने कंबल से या कपड़े से ढकना पड़ता है और उसको गर्म हवा से बड़ा राहत मिलती है, गर्माइश से उसको थोड़ा सा रिलीफ मिलता है। और कफ जो है मोस्टली रात को जैसे ठंड होती है तो बढ़ जाती है और एग्जर्शन से भी बढ़ती है। तो इस तरह के सिम्टम मिलने पे ये रूमेक्स क्रिस्पस बहुत ही उपयोगी होता है। तो दूसरा इसके अंदर जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो है जस्टेशिया एडाटोटा मदर टिंचर। इट इज़ वेरी इफेक्टिव, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है ये कोरिजा, ठंडी, खांसी, कोल्ड के अंदर। इसमें जो खांसी आती है वो काफ़ी छींकों के साथ जो आती है, उसके अंदर ये बहुत ही उपयोगी है। इसमें सांस लेने में जिन पेशेंट को दिक्कत होती है उसमें भी ये जस्टेशिया बहुत अच्छा काम करता है। और ऐसे पेशेंट के अंदर अस्थमैटिक अटैक आते हैं, छाती वगैरह में भी उसकी काफ़ी जकड़न होती है, तो इस तरह के जब सिम्टम मिलते हैं तो जो जस्टेशिया एडाटोटा के वो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो तीसरा इसका कॉन्स्टिट्यूएंट्स है ईपा का कुहना 1x 1%। यह जो रेमेडी है खासकर ड्राई कफ के लिए है, जिसमें नौशिया भी साथ में रहता है, मतलब जी मचलाता है, और इसमें सलाइवा जो होता है मुंह के अंदर, जैसे कहते हैं लार बहुत ज़्यादा बनता है, ऐसे सिम्टम में ये बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। चौथा इसका कॉन्स्टिट्यूएंट है स्पोंजिया टोस्टा 1x 1%। यह दवा सबसे प्राइमरी मेडिसिन है जो जहाँ पर ड्राई कफ होती है। इसमें कफ की जो आवाज़ होती है बड़ी बार्किंग हॉर्स जैसी नॉइस होती है, और इस तरह से इसके जो सारे एयर जो हमारा जितना भी श्वास तंत्र है बड़ा ड्राई होता है, इसमें स्पूटम नहीं होता। मतलब ये जो स्पोंजिया टोस्टा है मोस्टली ड्राई कफ के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। तो इस केस में भी पेशेंट को क्या है, गर्म फूड या गर्म ड्रिंक पीने से काफ़ी अच्छा फील होता है। पांचवी मेडिसिन है इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट जो इसमें डाला है स्टिक्टा पल्मोनेरिया 3x 1%। यह दवा हे फीवर और ऐसी खांसी जो शाम या रात को बढ़ जाती है, और इसमें भी खांसी की आवाज़ बड़ी नॉइसी होती है, और इसके मेन इसका सिम्टम होता है इसमें फ्रंटल हेडेक भी पेशेंट को होता है, और कफ जो होती है थोड़ी स्पाज्मोडिक होती है और उसको नींद नहीं आती। इस तरह के सिम्टम होने में ये स्टिक्टा पल्मोनेरिया 3x इसके अंदर डाला गया, वो बहुत ही यूजफुल काम करता है। छठा इसका कॉन्स्टिट्यूएंट्स है एंटीमोनियम टार्टेरियम 6x 0.5%। ऐसे पेशेंट को मोस्टली क्या होता है, सांस लेने में बड़ी दिक्कत फील होती है और उसको इतनी दिक्कत होती है कि उसको उठकर पर बैठना पड़ता है। तो इस तरह के सिम्टम में एंटीमोनियम टार्टेरियम इसके अंदर 6x डाला गया। तो खांसी में मोस्टली पेशेंट को काफ़ी बेचैनी होती है, तो इस तरह से ये बहुत ही अच्छे कॉम्बिनेशन मिलाए गए हैं इसके अंदर। तो सातवां इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट्स है कोकस कैक्टी 3x 0.5%। जो कोकस कैक्टी 3x 0.5% है, इसके जो मेन सिम्टम क्या होता है कि इसमें जो मुकस होता है वो काफ़ी चिपका रहता है, जितना हमारा ये श्वास तंत्र होता है उसमें चिपका रहता है और उसको बाहर निकालने में बड़ी मुश्किल होती है। और ये कोकस कैक्टी जो है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के लिए भी बड़ी यूजफुल मेडिसिन है। तो नेक्स्ट इसका जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है आठवां ड्रोसेरा। यह दवा भी ड्राई कफ और कफ जो रात को ज़्यादा तकलीफ देती है उसमें बहुत अच्छा आराम देती है। नाइन्थ इसका कॉन्स्टिट्यूएंट है बालसम थोलू मदर टिंचर, जिसे क्यू से दर्शाते हैं हम 3%। एक बहुत ही खुशबू के लिए माना जाता है और इसको फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के अंदर एज ए फ्लेवरिंग एजेंट यूज़ किया जाता है। और इसके साथ साथ इसमें एंटीसेप्टिक और एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज है, मतलब ये थोड़ा सा इन्फेक्शन और कफ को बाहर निकालने में भी इसके गुण होते हैं। तो इस तरह से इसका ये यूज़ इसके अंदर इसके में ऐड किया गया है। अगला 10th लास्ट जो कॉन्स्टिट्यूएंट है इसका सेनेगा क्या वो मदर टिंचर 3%। यह नज़ले की और सांस मार की बहुत ही प्रभावशाली मेडिसिन है। इसका जो मुख्य प्रभाव है वो स्वर तंत्र यानी कि लैरिंग्स,
श्वास नली, ट्रैकिया, वायु नली, ब्रोंकियल पर बहुत ही अच्छा अफेक्ट करती है। इसमें क्या होता है, गले और छाती में भी साथ में दुखन होती है, छाती पर बोझ बोझ बड़ा महसूस होता है। तो ऐसे सिम्टम होने के बाद स्नेहा औषधि खांसी की एक विशेष महत्व रखती है। चलो दोस्तों, अब हम आपको बता देते हैं कि इसके ऊपर जो, इसीलिए इसके इन्होंने जो कॉम्बिनेशन जो इफेक्ट आया है, इसका जो पूरा डिटेल जो है, कॉम्बिनेशन जो है इसका जो यूज़फुल है वो क्या है, ड्राई और वेट कफ के लिए बहुत ही है। इसमें स्पास्मोडिक कफ, जितने भी मैंने आपको अलग अलग बताए हैं, इसमें चाहे अकूट हो, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो, किसी भी तरह का कफ हो, संक्षेप में ये कहूँगा कि किसी भी तरह का कफ हो, उसमें ये बहुत उपयोगी है। थोड़ा सा एक चीज़ ध्यान रख लेना कि कोई ऐसी टीबी, ट्यूबरकुलोसिस जैसी अगर प्रॉब्लम है तो उसमें थोड़ा सा आपको रिजल्ट शायद ना मिल पाएगा इतना अच्छा। अदरवाइज जितनी भी वायरल इन्फेक्शंस या एलर्जिक या अस्थमैटिक प्रॉब्लम्स और जितनी भी ठंड से या कफ से हमें नज़ला, आजकल सर्दी जैसे होता है, उसमें बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसका आपको कोई ज़्यादा देर तक नहीं लेनी पड़ती, आपको रिजल्ट 1 या 2 दिन में ही मिल जाता है। तो अब मैं आपको इसको खोल के दिखाता हूँ कि इसके अंदर लीफलेट भी है और जिसके अंदर पूरा डिटेल में दिया गया है, आप उसे पढ़ भी सकते हैं। तो अगर जैसा कि आप देख रहे हैं, ये लीफलेट है, इसके अंदर पूरा डिटेल में लिखा हुआ है, अगर आप चाहें तो इसे डिटेल पढ़ सकते हैं। तो इस तरह से ये जो मेडिसिन है बहुत ही ट्रायल की हुई है, मेरे मतलब आजमाइश की हुई है पेशेंट्स के ऊपर, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देती है। तो मैंने कहा चलो आज आपके साथ शेयर करके बता दूं। आप भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। इसकी जो प्राइस कीमत है वो लगभग 99 रुपीज़ है, ठीक है। आप इसको ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं और किसी भी होम्योपैथिक केमिस्ट शॉप से परचेज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसका नाम अल्फ़ा कफ सिरप है और यह इसका जो है कलर जो है इसका बहुत ही मतलब अच्छा कलर है, एकदम पीते ही आपको ऐसा लगता है कि रिलीफ हो गया जैसे खांसी में। तो इस तरह से यूज़ की हुई मेडिसिन है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। कम से कम एक बोतल से एक फैमिली का ट्रीटमेंट हो जाता है, तो बहुत ही चीप पड़ती है, मैं तो ये कहूँगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी इसका फ़ायदा उठा सकें और अपनी खांसी से प्रॉब्लम से, आज की जो खांसी प्रॉब्लम होगी उससे वो राहत पा सकते हैं। तो अगर आपको किसी भी तरह का कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपको उसका पूरा आंसर देंगे। और भी आप किसी भी प्रॉब्लम के प्रति कोई गाइडलाइन लेना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वाचिंग, धन्यवाद। आशा करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और वीडियो को लाइक करना ना भूलना। इससे हमारे क्या मोटिवेशन मिलता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नई वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। थैंक्स फॉर वाचिंग। जय हिंद।